आज हम आपको इस वीडियो में प्रकृति की हरी भरी सुंदरता का आनंद महसूस करा रहे हैं। देखिए प्रकृति में रहना कितना आनंदित महसूस करता है और प्रकृति में रहने से हमारा शरीर भी स्वस्थ रहता है। आज की इस पॉल्यूशन भरी दुनिया में प्रकृति में रहना एक अलग ही प्रकार का अनुभव है और प्रकृति में रहने से हमारी हेल्थ भी अच्छी रहती है।